सुबह सुबह अलार्म की जोरदार आवाज होती है। मोटी आलसी बिल्ली जो पजामा पहने हुए है, अचानक नींद से ऐसे उछलती है जैसे किसी ने झटका दे दिया हो। उसके बाल बिखरे हुए हैं, आंखें पूरी खुली हैं और उसका चेहरा पूरा ओह नो वाला मजेदार एक्सप्रेशन दिखा रहा है। तकिया हवा में उड़ जाता है और बिल्ली अपने पंजों से हवा में इधर-उधर हाथ मारती है।